नमस्कार। हिंदी साहित्य परिवार को और सभी श्रोतागण, दर्शकगण, साहित्यकार मित्र और साहित्य प्रेमी मित्रों को सादर प्रणाम। मैं विवेक कविश्वर आज पहली बार इस पटल पर अपनी रचनाएं प्रस्तुत करूंगा। बहुत अच्छा लग रहा है इस पटल पर आकर। शायद अभी तक कोई जुड़ा नहीं है। थोड़ी देर प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, ऐसा लगता है मुझे। अगर कोई जुड़ा है तो कमेंट करके मुझे अपनी उपस्थिति से ज्ञात करवाएं। शायद अभी तक कोई उपस्थित नहीं है पटल पर। अगर कोई उपस्थित है तो कृपया कमेंट करके मुझे अपनी उपस्थिति दर्शाए। जी, एक श्रोता तो नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी तक मुझे कोई कमेंट नहीं मिला, तो मैं नहीं जानता आप मुझे देख पा रहे हैं या नहीं। ओ, दीपाली कविश्वर जी देख रही हैं। धन्यवाद दीपाली जी, आप जुड़ गई हैं। अली अंसारी जी जुड़ गए हैं। सादर प्रणाम सर, सादर प्रणाम। मैं नमस्कार करता हूं, स्नेहिल प्रणाम हिंदी साहित्य परिवार को, आदरणीय अली अंसारी जी को जो संस्थापक हैं इस पटल के, आदरणीय किरण पांडे जी को जो आयोजिका हैं आज के कार्यक्रम की। किरण पांडे जी को मैं इसलिए भी धन्यवाद कहूँगा कि उन्होंने मुझे आमंत्रित किया और अपने पटल पर आने का एक सुनहरा मौका दिया। सभी श्रोता और दर्शक जैसे जैसे जुड़ते जाएंगे मैं उनका नाम लेता जाऊंगा, लेकिन अगर किसी का नाम छूट गया पढ़ने के कारण तो मैं उनके कमेंट्स बाद में ज़रूर पढ़ूंगा। हो सकता है कविता पढ़ने के धुन में किसी का नाम पढ़ने से रह जाए। धन्यवाद किरण जी। हम जब कोई भी साहित्यिक अनुष्ठान शुरू करते हैं तो सबसे पहले माँ सरस्वती को, माँ वीणा पाणी को याद करते हैं। पहली कुछ पंक्तियाँ माँ के चरणों में। वीणा पाणी तेरी कृपा ही कागज पर कुछ भाव रचाती। वीणा पाणी तेरी कृपा ही कागज पर कुछ भाव रचाती, बिना यत्न के कोई मेरे ये कविता के रूप सजाती। भाव भरे लहरें आती हैं, गहराई भी अनबुझ लगती। भाव भरी लहरें आती हैं, गहराई भी अनबुझ लगती। शांत तटों पर कुछ उकेरती, मन सरिता अनुरूप सजाती। शांत तटों पर कुछ उकेरती, मन सरिता अनुरूप सजाती। अंधकार है मेरे मन में,
अंधकार है मेरे मन में, ज्ञान किरण उसमें फैलाती। नवसुधियों का सृजन जगाकर ये सविता सी धूप सजाती। नवसुधियों का सृजन जगाकर ये सविता सी धूप जगाती। विद्या माँ मैं जो कुछ लिखता, विद्या माँ मैं जो कुछ लिखता, उसमें मेरा कहाँ कहीं कुछ। विद्या माँ मैं जो कुछ लिखता, उसमें मेरा कहाँ कहीं कुछ। बुद्धि मेरी है बंजर जैसी, तू हरिता के भाव सजाती। बुद्धि मेरी है बंजर जैसी, तू हरिता के भाव सजाती। मुझको लिखने योग्य बनाती। बुद्धि मेरी है बंजर जैसी, तू हरिता के भाव सजाती, मुझको लिखने योग्य बनाती। माँ वीणा पाणी के चरणों में ये पंक्तियाँ अर्पण करके अब मैं अपने काव्य पाठ की ओर बढ़ता हूँ। धन्यवाद अंसारी साहब, दीपाली जी, किरण जी। मैं मुख्यतः श्रृंगार लिखता हूँ और जो कुछ भी थोड़ा बहुत जाना जाता हूँ वो अपने श्रृंगार लेखन के कारण ही जाना जाता हूँ। संपदा ठाकुर जी प्रणाम। श्रृंगार एक ऐसी विधा है जो ना सिर्फ मानव मन की सुंदरता को बल्कि प्रकृति, पशु, यादें, घटनाएं, हर सुंदरता को मुखर करती है। रामकरण साहू जी जुड़ गए हैं, सादर प्रणाम आदरणीय। मुझे हमेशा से श्रृंगार बहुत ही एक हल्का, परों जैसा हल्का, कास के फूलों जैसा हल्का और बादलों की तरह तैरती हुई चीज़ नज़र आती है। मेरी श्रृंगार नायिका, जिसको केंद्र में रखकर मैं अपना श्रृंगार लिखता हूँ, आज उसकी फरमाइश थी कि मैं सिर्फ श्रृंगार ही सुनाऊं। तो लीजिए साहब, आज सिर्फ श्रृंगार की बात करूंगा। वैसे लिखता मैं और धाराओं में भी हूँ और रसों में भी हूँ। एक बात परों से हल्की फुल्की। जी किरण जी, सही आपने कहा, सही श्रृंगार साहित्य की शोभा है। एक बात परों से हल्की फुल्की, मन से मेरे उतर अधर पर बादल को वो छू आई थी। एक बात परों से हल्की फुल्की, मन से मेरे अधर उतर कर बादल को वो छू आई थी। चंदा से मिलकर निखरी थी, नहा चांदनी में चंदा से मिलकर निखरी थी और उजलाई थी। नहा चांदनी में चंदा से मिलकर निखरी थी और उजलाई थी। और कुछ कुछ गदराई भी थी, और कुछ कुछ गदराई भी थी। एक बात परों से हल्की फुल्की। एक बात परों से हल्की फुल्की, संदलवन से गुजरी थी वो और ओढ़कर गंध चांदनी, कुछ इतराई भरमाई सी तितली के पंखों पर बैठी। एक बात परों से हल्की फुल्की, संदलवन से गुजरी थी वो और ओढ़कर गंध चांदनी, कुछ इतराई भरमाई सी तितली के पंखों पर बैठी। कुछ कुछ अपने में ही ऐंठी, रंग बिरंगे रंगों को भर खुद में मेरी सुधियों पर छाई थी। रंग बिरंगे रंगों को भरकर खुद में मेरी सुधियों पर आज छाई थी। एक बात परों से हल्की फुल्की। एक बात परों से हल्की फुल्की, उतर सरोवर में धीरे से संग मछलियों के तैरी थी। एक बात परों से हल्की फुल्की, उतर सरोवर में धीरे से संग मछलियों के तैरी थी। पानी की लहरों से धुलकर, पानी के वृत्तों में सजकर, शीतलता से नेह लगाए चांदी की किरणों में सजकर हौले से बाहर आई थी। हौले से बाहर आई थी, एक बात परों से हल्की फुल्की। राधा जी प्रणाम, बहुत अच्छा लगा आपको देखकर। एक बात परों से हल्की फुल्की। चांद रात से पहले एक रात 14वीं की आती है। चांद रात से पहले एक रात 14वीं की आती है, तब
जब चंदा सचकर खिलकर दूल्हे जैसा बन जाता है। चांद रात से पहले एक रात 14वीं की आती है, तब जब चंदा सचकर खिलकर दूल्हे जैसा बन जाता है। कुछ नखरे दूल्हे के खुद में भर लाई थी, कुछ नखरे दूल्हे के खुद में भर लाई थी, खुद दूल्हे सी सज आई थी, एक बात परों से हल्की फुल्की। एक बात परों से हल्की फुल्की 12 मासी ऋतु चक्रों में खुद वसंत से भी कुछ बढ़कर शरद काल भाया था उसको। एक बात परों से हल्की फुल्की 12 मासी ऋतु चक्रों में ऋतु वसंत से भी कुछ बढ़कर शरद काल भाया था उसको। हल्की हल्की विदा गीत गाते मेघों को, हल्की हल्की सी सिहरन को, विदा गीत गाते मेघों को, हल्की हल्की सी सिहरन को, स्वप्न सरीखे कास उड़ाकर भरे भरे होठों पर आकर फिसली थी। स्वप्न सरीखे कास उड़ाकर हरे भरे भरे होठों पर आकर फिसली थी। एक बात परों से हल्की फुल्की अल्हड़ सालों को छोड़ आई थी, अल्हड़ सालों को छोड़ आई थी, यौवन ज्वाला धर आई थी। एक बात परों से हल्की फुल्की, एक बात परों से हल्की फुल्की। ये तो हुई उस बात की बात जो किसी भी श्रृंगार रस के लिए बहुत ज़रूरी है, परों से हल्की बात। बात अपनी श्रृंगार नायिका की हो रही है तो कुछ कुछ ये भी ज़रूरी हो जाता है कि उसकी सुंदरता का बखान किया जाए। सखी तुम बहुत सुंदर हो, सखी सखी तुम बहुत सुंदर हो, अजंता की कोई मूरत जो प्राण धरकर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो, अजंता की कोई मूरत जो प्राण धरकर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। रंग होली में उड़े जब महाभूमि ब्रज रंगे जब, रंग होली में उड़े जब महाभूमि ब्रज रंगे जब, जब अयोध्या की हर विथि एक दीप आलय हो, तुम वैसी सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। भोर में अल्हड़ गुलाबों पर ओस गिरकर लजाती हो, भोर में अल्हड़ गुलाबों पर ओस गिरकर लजाती हो, उनिंदी चांदनी के गांव में रात रानी कसमसाती हो, उनिंदी चांदनी के गांव में रात रानी कसमसाती हो। तुम कमाल सुंदर हो, तुम कमाल सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। सुधियाँ जाफरानी अंधेरों में सुधियाँ महक जाती हों। धन्यवाद किरण जी, अंसारी साहब, दीपाली जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जाफरानी अंधेरों में सुधियाँ महक जाती हों, अंधेरों में भ्रमर की गुंजार कमल कलियाँ बहक जाती हों। कुछ वैसी ही सुंदर हो, कुछ वैसी ही सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। मीठे दूध में जैसे शरद पूनम उतरती हो, मीठे दूध में जैसे शरद पूनम उतरती हो, प्राण प्रिय के स्पर्श से कोई दुल्हन सिहरती हो। कुछ ऐसी ही सुंदर हो, कुछ ऐसी ही सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। चांद रातों में विचरती एक गंगा मछरिया हो, चांद रातों में विचरती एक गंगा मछरिया हो, पतवार को तुम छेड़ती एक मीठी शरारत हो। चांद रातों में विचरती एक गंगा मछरिया हो। स्वागत है राकेश कुमार जी। चांद रातों में विचरती एक गंगा मछरिया हो, पतवार को तुम छेड़ती एक मीठी शरारत हो। वाह अद्भुत सुंदर हो, वाह अद्भुत सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो।
सब मोर पंखी स्वप्न मन के गुदगुदाती हो, सब मोर पंखी स्वप्न मन के गुदगुदाती हो, कमल फूलों के शहद सा मीठा गुनगुनाती हो। सब मोर पंखी स्वप्न मन के गुदगुदाती हो, कमल फूलों के शहद सा मीठा गुनगुनाती हो। तुम कमाल सुंदर हो सखी, तुम बहुत सुंदर हो। विश्वामित्र को हरने तुम मेनका सी रूप सी हो। धन्यवाद अंसारी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। राकेश जी, दीपाली जी, किरण जी, आपकी प्रशंसाएं मुझे मिल रही हैं, मेरा मनोबल बढ़ रहा है लगातार। विश्वामित्र को हरने तुम मेनका सी रूप सी हो, तट को भिगोकर लौटते ज्वार की तुम वापसी हो। विश्वामित्र को हरने तुम मेनका सी रूप सी हो, तट को भिगोकर लौटते ज्वार की तुम वापसी हो। चढ़कर उतरता तूफान हो, चढ़कर उतरता तूफान हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। सखी तुम बहुत सुंदर हो, सखी तुम बहुत सुंदर हो। सुंदरता की बात हो गई, लेकिन सखी से वार्तालाप, सखी से गुफ्तगू, बातचीत इतनी जल्दी तो ख़त्म नहीं हो सकती। आइए सखी से कुछ और बातें करते हैं। सखी को रिझाते हैं प्रणय के लिए। आँखों को मूंदे बात करें, आँखों को मूंदे बात करें, श्वासों से खेलें खेल नया। शुद्ध प्रणय, शुद्ध श्रृंगार रस सुनाता हूँ आपको। आँखों को मूंदे बात करें, श्वासों से खेलें खेल नया। तुम डार डार मैं पात पात, मौसम हरियाला होश कहाँ। आँखों को मूंदे बात करें, श्वासों से खेलें खेल नया। तुम डार डार मैं पात पात, मौसम हरियाला होश कहाँ। आँखों को मूंदे बात करें। चूनर की चुहल पड़ी भारी, धड़कन के भेद खुले बिखरे। चूनर की चुहल पड़ी भारी, धड़कन के भेद खुले बिखरे। गिरकर उठते उठकर गिरते, ये पाप पुण्य के भेद परे। चूनर की चुहल पड़ी भारी, धड़कन के भेद खुले बिखरे। ये गिरकर उठते उठकर गिरते, ये पाप पुण्य के भेद परे। एक नया खेल ये स्पर्शों का, हम जीत जीत कर हार गए। खूबसूरती देखिए शब्दों की। एक नया खेल ये स्पर्शों का, हम जीत जीत कर हार गए। आँखों ने यौवन बहा दिया, हम बिन पानी के डूब गए। एक नया खेल ये स्पर्शों का, हम जीत जीत कर हार गए। आँखों ने यौवन बहा दिया, हम बिन पानी के डूब गए। अधरों के ये कोमल कपाट, कुछ बंद बंद कुछ खुले खुले। अधरों के ये कोमल कपाट, कुछ बंद बंद कुछ खुले खुले। अरे कहाँ अभी कुछ मांगा था, सखी से अभी तक तो कुछ मांगा ही नहीं। कहाँ अभी कुछ मांगा था, तुम बिन मांगे सब सौंप गए। कहाँ अभी कुछ मांगा था, तुम बिन मांगे सब सौंप गए। पर आज सुबह के आते ही, पर आज सुबह के आते ही, हम इतराए तुम लजा गए। पर आज सुबह के आते ही, हम इतराए तुम लजा गए। हम सब कुछ पाकर खाली से, हम सब कुछ पाकर खाली से, तुम सब कुछ खोकर निखर गए। हम सब कुछ पाकर खाली से, तुम सब कुछ खोकर निखर गए। तुम सब कुछ खोकर निखर गए। धन्यवाद राकेश जी, अंसारी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ये है जब सखी से श्रृंगार की और बात की जाती है, उससे कुछ अंतरंग बातें की जाती हैं। अब जब प्रणय परिणय में परिवर्तित हो जाता है, जब प्रेमी विवाह के बंधन में बंध जाते हैं और कुछ समय बीत जाता है,
तो कुछ अजीब से भाव, कुछ तृप्ति के भाव, कुछ कौतूहल के भाव मन में उपजते हैं प्रेमी के। वो क्या सोचता है अपनी अर्धांगिनी के बारे में, वो क्या सोचता है अपनी प्रेमिका के बारे में, वो क्या सोचता है अपनी सखी के बारे में। देवांश व्यास जी, स्वागत है आपका। कुछ वही कहने का प्रयत्न किया है। एक पति अपनी पत्नी से कहता है, तुम आखिर कौन हो? तुम आखिर कौन हो? मेरी सांसें हो या सांसों का मधुमास? मेरी सांसें हो या सांसों का मधुमास, मेरी धड़कन हो या जिंदा रहने का एहसास। मेरी सांसें हो या सांसों का मधुमास, मेरी धड़कन हो या जिंदा रहने का एहसास। तुम मेरे सीने का दर्द हो या उससे फूटा हुआ गीत कोई। तुम मेरे सीने का दर्द हो या उससे फूटा हुआ गीत कोई। तुम सिर्फ विवाह का बंधन हो। तुम सिर्फ विवाह का बंधन हो या जन्मों तक मिलने की रीत कोई। तुम सिर्फ विवाह का बंधन हो या जन्मों तक मिलने की रीत कोई। तुम आखिर कौन हो? तुम आखिर कौन हो? मैं नहीं जानता था कोई संबंध इतना मधुर भी हो सकता है। आत्मस्वीकृति है उसकी, अपने सखी के प्रति अपने प्रेम की अभिव्यक्ति है। मैं नहीं जानता था कोई संबंध इतना मधुर भी हो सकता है। दो जोड़ी पैरों का साथ इतनी दूर चलकर भी नया नया सा लग सकता है। मैं नहीं जानता था कोई संबंध इतना मधुर भी हो सकता है। दो जोड़ी पैरों का साथ इतनी दूर चलकर भी नया नया सा लग सकता है। बरसों पहले की मृग नक्षत्र की बरसात हो। बरसों पहले की मृग नक्षत्र की बरसात हो या बीर बहुटी की तरह हाथ से फिसलती हुई कोई इच्छा। बरसों पहले की मृग नक्षत्र की बरसात हो या बीर बहुटी की तरह हाथ से फिसलती कोई इच्छा। तुम आखिर कौन हो? तुम आखिर कौन हो? तुम शायद वो पुल हो जो सुख और दुख की घाटियों को जोड़ता है। तुम शायद वो पुल हो जो सुख और दुख की घाटियों को जोड़ता है, या वो रास्ता हो जो मुझको मुझसे ही मिलवाता है। तुम शायद वो पुल हो जो सुख और दुख की घाटियों को जोड़ता है, या वो रास्ता हो जो मुझको मुझसे ही मिलवाता है। एक ऐसी अनहोनी हो जो बहुत कम लोगों को नसीब होती है। एक ऐसी अनहोनी हो जो बहुत कम लोगों को नसीब होती है। एक सुखांत लघु कथा का उपन्यास में ढलने का प्रयास हो। एक ऐसी अनहोनी हो जो बहुत कम लोगों को नसीब होती है। एक सुखांत लघु कथा का उपन्यास में ढलने का प्रयास हो। तुम जैसी भी हो और जो भी हो वैसी ही रहना। तुम जैसी भी हो, जो भी हो वैसी ही रहना, और तुम कौन हो इस प्रश्न को जिलाए रखना। तुम जैसी भी हो, जो भी हो वैसी ही रहना, और तुम कौन हो इस प्रश्न को जिलाए रखना। इस प्रश्न को जिलाए रखना। अपनी प्रिया के प्रति अपना आभार प्रकट करने के बाद प्रेमी उतरता है उसके रूप के वर्णन पर। अलग अलग उपमाएं दी जाती हैं अपनी सखी के रूप का बखान करने के लिए। अलग अलग बिंब गढ़े जाते हैं। बिंबों का और उपमानों का खेल है श्रृंगार रस। क्या कहता है प्रेमी, क्या कहता है कवि?
गुनगुनी सी धूप हो और साथ में हो रूप तेरा। अजय शर्मा जी प्रणाम। गुनगुनी सी धूप हो और साथ में हो रूप तेरा। सपना पांडे जी प्रणाम। गुनगुनी सी धूप हो और साथ में हो रूप तेरा, अब और क्या चाहिए। गुनगुनी सी धूप हो और साथ में हो रूप तेरा, और अब क्या चाहिए। केवड़े के रंग पर सोना पिघल कर उतरता हो, और अब क्या चाहिए। कल्पना देखिए, किसी प्रेमी को अपनी प्रेयसी कैसी नजर आती है, किसी कवि को उसकी नायिका कैसे नजर आती है। गुनगुनी सी धूप हो और साथ में हो रूप तेरा, और अब क्या चाहिए। केवड़े के रंग पर सोना पिघल कर उतरता हो, और अब क्या चाहिए। होंठ दांतों में दबाकर शब्द भरमाए हुए हों। होंठ दांतों में दबाकर शब्द भरमाए हुए हों, वक्ष में हलचल मचाकर श्वास भरमाए हुए हों। होंठ दांतों में दबाकर शब्द शर्माए हुए हों, वक्ष में हलचल मचाकर श्वास भरमाए हुए हों। आंख को इससे निराला दृश्य अब क्या चाहिए। आंख को इससे निराला दृश्य अब क्या चाहिए। कान नाजुक चूम कर केश ये हंसते भले हों। पूनम जी प्रणाम। कान नाजुक चूम कर केश ये हंसते भले हों, गाल के गड्ढे निराले डुबाने व्याकुल भले हों। कान नाजुक चूम कर केश ये हंसते भले हों, गाल के गड्ढे निराले डुबाने व्याकुल भले हों। प्यास को इससे अलग मधुपात्र अब क्या चाहिए। प्यास को इससे अलग मधुपात्र अब क्या चाहिए। आंख को इससे निराला दृश्य अब क्या चाहिए। श्वास तेरे चंदन मुझे करने लगे तो क्या करूं। क्या कोई बच सकता है इस सम्मोहन से। क्या कोई बच पाया है इस नशे से। श्वास तेरे चंदन मुझे करने लगे तो क्या करूं। श्वास तेरे चंदन मुझे करने लगे तो क्या करूं, और रूपधानी अंगार सा जलने लगे तो क्या करूं। श्वास तेरे चंदन मुझे करने लगे तो क्या करूं, रूपधानी अंगार सा जलने लगे तो क्या करूं। आंचल तले है तन महकता, और अब क्या चाहिए। आंचल तले है तन महकता, और अब क्या चाहिए। और अब क्या चाहिए। प्यास को इससे अलग मधुपात्र अब क्या चाहिए। आंख को इससे निराला दृश्य अब क्या चाहिए। आंचल तले है मन महकता, और अब क्या चाहिए। प्रिया से प्रेम की बातें हो गई। प्रिया को उसकी खूबसूरती का विश्वास दिला दिया। प्रिया से मन की बातें भी हो गई। लेकिन प्रेम में, प्रणय में, श्रृंगार में एक ऐसा समय भी आता है जब प्रेमी हार जाता है कुछ सांसारिक कारणों से, कुछ लोगों के षड्यंत्रों से, कुछ अपने मन की उलझन से। तब वो अपनी प्रिया से क्या कहता है। मुझे अपना ये गीत बहुत अच्छा लगता है। प्रेमी अपनी प्रिया से कहता है, धन्यवाद किरण जी, आंचल तले मन महकता आपको अच्छा लगा, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद पूनम जी। मेरी संकोची प्रिया तुम आज करो मेरा एक काम। मेरी संकोची प्रिया तुम आज करो मेरा एक काम। ऊब चुका हूं इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। ऊब चुका हूं इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मेरी संकोची प्रिया तुम आज करो मेरा एक काम।
ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक काम, दे दो मुझे नया एक नाम। अली अंसारी जी कह रहे हैं रूपधानी अंगार सा जलने लगे। ये पंक्तियों ने अच्छी लगी, सादर आभार सर। दीपाली जी को संकोची प्रिया बहुत अच्छी लगी, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। पूनम जी, मेरी संकोची प्रिया, अजय भाई शुक्रिया। मेरी संकोची प्रिया तुम आज करो मेरा एक काम, ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मेरी भोली अनुरागी स्वप्निल आँखों के सब सपने, शब्दों पे गौर कीजिएगा, मेरी भोली अनुरागी स्वप्निल आँखों के सब सपने, जला उन्हें है हाथ सेंकते मेरे ही तो कुछ अपने। मेरी भोली अनुरागी स्वप्निल आँखों के सब सपने, जला उन्हें है हाथ सेंकते मेरे ही तो कुछ अपने। हर नाता है मुझे छोड़ता, हर नाता है मुझे छोड़ता, राख बनी जीवन की शाम। हर नाता है मुझे छोड़ता, राख बनी जीवन की शाम। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मेरी भोली अनुरागी स्वप्निल आँखों के सब सपने, जला उन्हें है हाथ सेंकते मेरे ही तो कुछ अपने। हर नाता है मुझे छोड़ता, राख बनी जीवन की शाम। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मेरी आंखें देख रही हैं गांव परे कोई मैदान, मेरी आंखें देख रही हैं गांव परे कोई मैदान, जहां जला करते सब रिश्ते और रिश्तों के झूठे मान। आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं जी, मरघट की बात है। मेरी आंखें देख रही हैं गांव परे कोई मैदान, जहां जला करते सब रिश्ते और रिश्तों के झूठे मान। सब कुछ धुआं बन उड़ जाता, सब कुछ धुआं बन उड़ जाता, खो जाती है हर पहचान। सब कुछ धुआं बन उड़ जाता, खो जाती है सब पहचान। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मेरी आंखें देख रही हैं गांव परे कोई मैदान, जहां जला करते सब रिश्ते और रिश्तों के झूठे मान। सब कुछ धुआं बन उड़ जाता, खो जाती है हर पहचान। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक काम। बहुत बहुत धन्यवाद सपना पांडे जी, आपको लाइव पसंद आ रहा है, शुक्रिया शुक्रिया। पूनम जी, मैं भी तत्पर उसी सफ़र को बांध लिया सारा सामान। शुक्रिया अजय भाई। मैं भी तत्पर उसी सफ़र को बांध लिया सारा सामान, मैं भी तत्पर उसी सफ़र को बांध लिया सारा सामान। कांप रहे बूढ़े हाथों से मिटा रहा रिश्तों के नाम। बहुत दर्द है, बहुत ज़्यादा हिम्मत करनी पड़ती है ये सोचने के लिए भी। मैं भी तत्पर उसी सफ़र को बांध लिया सारा सामान, कांप रहे बूढ़े हाथों से मिटा रहा रिश्तों के नाम। तुम भी माथे से अब पहुँचो मेरे होने का अनुमान, तुम भी माथे से अब पहुँचो मेरे होने का अनुमान। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मैं भी तत्पर उसी सफ़र को बांध लिया सारा सामान, कांप रहे बूढ़े हाथों से मिटा रहा रिश्तों के नाम। तुम भी माथे से अब पहुँचो मेरे होने का अनुमान। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। इससे पहले कि टंग जाए कमरे में मेरी पहचान। चाहे ज़िंदगी भर हम किसी को याद करें ना करें, प्रेम करें ना करें, उसकी मृत्यु के पश्चात दीवार पे उसकी तस्वीर ज़रूर टांग दी जाती है। इससे पहले कि टंग जाए कमरे में मेरी पहचान, इससे पहले कि टंग जाए कमरे में मेरी पहचान।
मान मेरी मनुहार, रखो मेरी अंतिम इच्छा का मान। इससे पहले के टंग जाए कमरे में मेरी पहचान, मान मेरी मनुहार, मेरी अंतिम इच्छा का रखो मान। आखिर जले हुए रिश्तों को भी तो दुनिया देती है नाम। आखिर जले हुए रिश्तों को भी दुनिया देती है नाम। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। इससे पहले के टंग जाए कमरे में मेरी पहचान, मान मेरी मनुहार, रखो मेरी अंतिम इच्छा का मान। आखिर जले हुए रिश्तों को भी तो दुनिया देती नाम। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम। मेरी संकोची प्रिया। जी दीपाली जी, भयानक सत्य है लेकिन शाश्वत सत्य है। मेरी संकोची प्रिया, तुम आज करो मेरा एक काम। ऊब चुका हूँ इस चेहरे से, दे दो मुझे नया एक नाम, दे दो मुझे नया एक नाम। धन्यवाद पूनम जी, सपना पांडे जी, किरण पांडे जी, अली अंसारी जी। लगातार आपके सराहना भरे संदेश मुझे मिल रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। आज की शाम का मज़ा आ रहा है। आप बहुत ध्यान से, बहुत प्यार से सुन रहे हैं। किसी भी लेखक को, कवि को, गीतकार को क्या चाहिए? उसकी रचना को कोई प्यार से सुने। राकेश कुमार जी के लगातार संदेश मिल रहे हैं। सो आगे चलते हैं। हम जब किसी रूपसी का वर्णन करते हैं तो एक बात अक्सर मन में आती है, लोग भी कहते हैं, घर वाले भी कहते हैं, बाहर वाले भी कहते हैं, कहीं नज़र ना लगे। और नज़र से बचाने के लिए कई तरह के उपाय भी किए जाते हैं। काजल का टीका लगाया जाता है, डिठौना लगाया जाता है, नज़र उतारी जाती है। कुछ उसी बात को अपने शब्दों में कहने का प्रयास किया है। ये केश चाहें लाख खेरें चंद्रमा से सौम्य मुख को। सुंदरी बैठी है, उसके चेहरे पर उसके बाल बिखर आए हैं। ये केश चाहें लाख घेरें चंद्रमा से सौम्य मुख को। अरे नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुझको लग न जाए। ये केश चाहें लाख घेरें चंद्रमा से सौम्य मुख को। नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुझको लग न जाए। नज़र तो फिर भी नज़र है। पहनकर तुम सुर्ख कपड़े क्यों मुझे यूं देखती हो। पहनकर तुम सुर्ख कपड़े क्यों मुझे यूं देखती हो। अगन तो फिर भी अगन है, कहीं मुझको लग न जाए। पहनकर तुम सुर्ख कपड़े क्यों मुझे यूं देखती हो। अगन तो फिर भी अगन है, कहीं मुझको लग न जाए। नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुझको लग न जाए। ओढ़कर काली चुनरिया पूनम अमावस ना बनेगी। शुक्रिया किरण जी, सही कहा आपने, नज़र तो फिर भी नज़र है। धन्यवाद अजय जी। ओढ़कर काली चुनरिया पूनम अमावस ना बनेगी। चांदनी फिर चांदनी है, कहीं तुझको डस ना जाए। ओढ़कर काली चुनरिया पूनम अमावस ना बनेगी। चांदनी फिर चांदनी है, कहीं मुझको डस ना जाए। अरे वाह, अंसारी साहब लिखते हैं, बहुत दिनों से इच्छा थी कि हमारे पटल पर भी आप आएँ और आज वो पूरा हो गया। मेरा सौभाग्य अंसारी साहब, मेरा सौभाग्य आपने मुझे इस लायक समझा कि बुलाया जाए। ओढ़कर काली चुनरिया पूनम अमावस ना बनेगी। चांदनी फिर चांदनी है, कहीं मुझको डस न जाए। नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुझको लग न जाए। मैं जानता था रूप तेरा इस धरा पर है अलौकिक। मैं जानता था रूप तेरा इस धरा पर है अलौकिक। अरे तस्वीर तो तस्वीर ही है,
तस्वीर तो तस्वीर ही है, शायद मुझे बहला न पाए। तस्वीर तो तस्वीर ही है, शायद मुझे बहला न पाए। मैं जानता था रूप तेरा इस धरा पर है अलौकिक। तस्वीर तो तस्वीर ही है, शायद मुझे बहला न पाए। अंतिम 4 पंक्तियां हैं, बहुत दिल की गहराई से निकली हुई। तुम कल न जाने कहाँ थी, तुम कल न जाने कहाँ थी, और होगी कल कहाँ तुम। तुम कल न जाने कहाँ थी, और होगी कल कहाँ तुम। तुम भी सखी बस तुम ही हो, सुधियाँ मुझे पगला न जाएं। पूनम जी बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा भी सौभाग्य है आपके साथ आपको सुनाना। तुम कल न जाने कहाँ थी, और होगी कल कहाँ तुम। तुम भी सखी बस तुम ही हो, तुम भी सखी बस तुम ही हो, सुधियाँ मुझे पगला न जाएं। नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुमको लग न जाए। ये केश चाहें लाख घेरें चंद्रमा से सौम्य मुख को। नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुझको लग न जाए। नज़र तो फिर भी नज़र है, कहीं तुझको लग न जाए। जब आप किसी को प्रेम करते हैं, मेरे पास समय शायद बहुत कुछ कम रह गया है, मैं जल्दी से अपनी आखिरी रचना पढ़ता हूँ। किसी को प्रेम करने के बाद प्रेमी क्या महसूस करता है, क्या अनुभव करता है, वो वर्णन किया है इस अपनी अंतिम रचना में। उस सीमा तक तुझको चाहा मैं खुद एक रीता पात्र हुआ। खाली बर्तन इतना चाहा तुझे, मैं उस सीमा तक तुझको चाहा मैं खुद एक रीता पात्र हुआ। शब्दों से यूं श्रृंगार किया मैं खुद एक कोरा पृष्ठ हुआ। उस सीमा तक तुझको चाहा मैं खुद एक रीता पात्र हुआ। शब्दों से यूं श्रृंगार किया मैं खुद एक कोरा पृष्ठ हुआ। उस सीमा तक तुझको चाहा। वलय चंद्रमा का लाकर मैंने तुझ में था रंग भरा। वलय चंद्रमा का लाकर मैंने तुझ में था रंग भरा। सुरमई रात को ले आया केशों का हो श्रृंगार जरा। स्वर्ण मृगी की आभा ले तेरी आंखों में स्वप्न भरे। स्वर्ण मृगी की आभा ले तेरी आंखों में स्वप्न भरे। इंद्रधनुष का सत्व निचोड़ा तब मनुआ से अरमान झरे। रोम रोम पर धुंध शिशिर की धड़कन में शरद उतारा था। रोम रोम में धुंध शिशिर की धड़कन में शरद उतारा था। करतल पर मेहंदी वसंत की अलते में सूरज घोला था। करतल में मेहंदी वसंत की अलते में सूरज घोला था। सादर आभार अंसारी साहब। आभास तेरा कस्तूरी था लावण्य स्वर्ण की परछाई। आभास तेरा कस्तूरी था लावण्य स्वर्ण की परछाई। तन महुए की वर्षा में भीगा, तन महुए की वर्षा में भीगा। मन पूजा सी गरमाई, मन पूजा सी गरिमाई। तन महुए की वर्षा में भीगा, मन पूजा सी गरिमाई। मन कितना पवित्र है। तुझको गढ़ा रचयिता ने था उत्कट मद के सम्मिश्रण से। तुझको गढ़ा रचयिता ने था उत्कट मद के सम्मिश्रण से। फिर प्राण प्रतिष्ठा की तेरी मनुष्यतियों के अर्पण से। अंतिम 4 पंक्तियां इस कविता की, आज के काव्य पाठ की। उसने पृथ्वी पर भेज तुझे मुझ पर है एक उपकार किया। उसने पृथ्वी पर भेज तुझे मुझ पर है एक उपकार किया। मैंने सुधियों के अर्पण से सखी तेरा ये श्रृंगार किया। उसने पृथ्वी पर भेज तुझे मुझ पर है एक उपकार किया। मैंने सुधियों के अर्पण से सखी तेरा ये श्रृंगार किया। मैंने सुधियों के अर्पण से सखी तेरा ये श्रृंगार किया। आज का काव्य पाठ का मेरा समय समाप्त हुआ। फिर एक बार सादर आभार देता हूँ हिंदी साहित्य परिवार को, आदरणीय अली अंसारी जी को, आदरणीय किरण पांडेय जी को,
मुझे आमंत्रित करने के लिए और इतने अच्छे मन से सुनने वाले श्रोताओं से रूबरू कराने के लिए, दर्शकों से रूबरू कराने के लिए बहुत अच्छा लगा। शायद कुछ कम लोग जुड़े, लेकिन जितने जुड़े, एक एक श्रोता 10-10 के बराबर था। इतने प्रेम से, इतने आदर से, इतने मन से और समझते हुए आपने मेरी कविताओं को सुना। मैं आप सबका बहुत बहुत आभारी हूँ। बहुत अच्छी रही मेरी शाम, आशा करता हूँ आपकी शाम भी अच्छी होगी। इस उम्मीद के साथ कि हम फिर मिलेंगे, जल्दी ही मिलेंगे, मैं आपसे विदा लेता हूँ। आप सब अपना अच्छी तरह से ख्याल रखिए और काव्य रस में डूबे रहिए। आप सबको धन्यवाद, सादर प्रणाम। जय हिंद, वंदे मातरम।